गड्डी भैन च बड़ा मुश्किल है यार। पकड़ इसको मेरे को। कैरी सर इस मैं बता सकता हूँ आराम से लाओ सर पकड़ो ना दूसरे को आप आ जाओ आप आते रहो रास्ते में पता चल जाएगा आपको। जल्दी कर नगरोटा से नजदीक है, नगरोटा से नजदीक है यार, जल्दी जल्दी कर वो नगरोटा से नजदीक है। अरे रुक जाओ, आ रही है गाड़ी, रुको, ऐसे और लग जाएगी उनको कहीं। तब तक एक को तो शिफ्ट डालते नहीं ये ट्रक में ये सर दूसरा सरकारी ट्रक है चल शाबाश, वेरी गुड, शाबाश, बहुत अच्छे है, शाबाश। बस आगे ह्यूमन चेन रखो बस हाथ दे दो, हाथ ऊपर दे दो। हाँ शाबाश, चलो एक दूसरे को पकड़ के रखो, लिटा दो इसको, लिटा दे